अस्सलाम वालेकुम। टुडे वी विल बी डूइंग सेक्शन डी, जो है सोर्सेज ऑफ गाइडेंस। यहाँ पे हमें सेक्शन के अंदर चार पर्सनालिटीज़ के बारे में पढ़ना होगा। जो फर्स्ट चैप्टर है सेक्शन डी का, दैट इज़ सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु। द सेकेंड चैप्टर इज़ हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्रा। द थर्ड चैप्टर इज़ जाबिर बिन हय्यान। एंड द फोर्थ चैप्टर इज़ हज़रत मोहम्मद राशिद रोज़ी धनी। Today we'll be doing the first chapter of section D, that is Sayyidina Imam Hussain رضی اللہ عنہ. اس چیپٹر کے اندر ویل بی کنسیڈرنگ دا ڈسینٹ، یعنی ان کی نسل، کہ ان کی نسل کہاں سے شروع ہوتی ہے یا کس سے ملتی ہے، برتھ، ان کی پیدائش وغیرہ کب ہوئی اور کہاں ہوئی، چائلڈ ہوڈ، بچپنے میں کیا کیا کام کیے انہوں نے، ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ، یعنی ان کی تعلیم و تربیت کس نے کی، کریکٹر اینڈ پرسنالٹی، ان کے فضائل کے بارے میں ڈسکس کریں گے، ریلیجیس سروسز، دینی سروسز انہوں نے کیا کیا دی ہوئی ہیں، میرجز اینڈ چلڈرن، ان کی کتنی شادیاں ہوئی ہیں اور کتنی اولاد ہیں، اینڈ آخر میں ہم خانہ کربلا کے بارے میں بات کریں گے. سب سے پہلے اس کا ڈسینٹ. ڈسینٹ بیسکلی ہوتا ہے حسب و نسب. ان کا دیکھیں گے کہ ہم ان کی جو نسل ہے یا ان کی جو آب و اجداد ہیں کون کون ہیں. ان کا پورا نام ہے حسین ابن علی ابن ابو طالب ابن عبد المطلب ابن ہاشم. تو یعنی یہ ہاشم خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. ان کے جو ٹائٹلز ہیں یعنی لقب ہیں وہ ہے سید الشہداء، سید الشباب اہل جنت، یعنی کہ جنت کے مردوں کے سردار، ریحانۃ النبی اور شہید کربلا. ان کے فادر حضرت علی ہیں، جن کو اسد اللہ کا لقب ملا ہے، یعنی کہ خدا کا شیر. حضرت علی خود ابو طالب کے بیٹے تھے. ان کی جو ماں ہیں وہ ہے بی بی فاطمۃ الزہرا، جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی تھی، اور ان کا لقب ہے خاتون جنت، یعنی کہ جو جنت میں جتنی عورتیں ہوں گی ان کی سردار ہوں گی. ان کی جو ولادت ہے وہ ہوئی ہے شعبان، تیسری شعبان 1438 میں، اور ان کی پیدائش مدینہ منورہ میں ہوئی تھی. ان دونوں بھائیوں کی، یعنی کہ امام حسین اور امام حسن کی، سیرت و صورت دونوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت ملتی جلتی تھی، کیونکہ ان کی جو تعلیم و تربیت ہے دونوں بھائیوں کی وہ نبی نے خود لی تھی. آپ رضی اللہ عنہ کی پیدائش آپ کے نانا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائیں کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت کہی. یعنی مسلمانوں کے اندر سنت ہوتی ہے جب نیا بچہ پیدا ہوتا ہے تو ایک کان میں، دائیں کان میں اذان دی جاتی ہے اور بائیں کان میں اقامت دی جاتی ہے. تو ان کی جو سنت تھی یہ والی وہ نبی نے خود ادا کی. پھر ان کی پیدائش کے ساتویں دن ان کا نام حسین رکھا گیا، اور ان کے عقیقے میں دو مینڈے ذبح کیے گئے. اس کے علاوہ ان کے جو وزن تھا اس جب وہ سات دن کے تھے، اس وقت ان کا وزن تھا، اس وزن کے حساب سے چاندنی کی خیرات بھی ان کے عقیقے کے وقت دی گئی تھی. اب ان کے بچپن کا زمانہ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے بچپن میں کیا کیا کام کیے تھے. سب سے جو فیمس حدیث ہے یا جو بہت لوگوں کو واقعہ معلوم ہے وہ یہ ہے کہ نبی جو ہیں امام حسین اور امام حسن دونوں سے اتنی محبت کرتے تھے اور ان سے اتنی عزت کرتے تھے کہ جب نماز کے وقت امام حسین اور حسن نبی کے اوپر بیٹھ جایا کرتے تھے، جب وہ سجدے میں ہوتے تھے، تو وہ سجدے سے تب تک سر نہیں اٹھاتے تھے جب تک امام حسین اور حسن دونوں ان کے اوپر سے نہ اتر جائیں. تو یعنی سجدہ اکثر جو ہے ان کی پیدائش کے بعد سے لمبی ہو جایا کرتی تھی، لیکن نبی جو ہے کبھی بھی ان کو اس بات پہ ڈانٹا نہیں کرتے تھے. حضرت امام حسین خود 6 سال کے تھے جب ان کے جو نانا ہے، یعنی کہ نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت ہو گئی، ٹھیک ہے، اور اسی کے کچھ ماہ کے بعد ان کی ماں جو خاتون جنت تھی بی بی فاطمۃ الزہرا، ان کی بھی رحلت ہو گئی. تو یعنی کہ بچپن میں ہی ان کے اوپر سے نانا کا سایہ اور ماں کا سایہ نکل گیا تھا. اب ان کی تعلیم و تربیت کا دیکھتے ہیں. اب ان کو تعلیم و تربیت بیسیکلی نبی نے خود سنبھالی تھی. اس کے علاوہ ان کے جو والدین تھے، یعنی کہ حضرت علی اور بی بی فاطمۃ الزہرا، انہوں نے ان کو دینی تعلیم دی، ان کو ایتھکس وغیرہ سکھایا، قرآن کے مطلب اور ان کے تفسیر سمجھایا. اور جب بی بی فاطمۃ الزہرا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ڈیتھ ہو گئی جب وہ 6 سال کے تھے، تب حضرت علی نے، ان کے والد نے خود ہی ان کی تعلیم و تربیت کا ذمہ داری اٹھائی. اب ان کی فضائل دیکھتے ہیں، ان کی کریکٹر اینڈ پرسنالٹی کس طرح سے ڈھالی گئی تھی. سیدنا امام حسین کی سب سے بڑی فضیلت یہ تھی کہ آپ کا نبوت والے گھرانے میں پیدا ہونا، جس کے نانا نبی آخر الزمان حضرت
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नानी बीवी खदीजतुल कुबरा, दादा अबू तालिब इब्ने मुतल्लिब, दादी फातिमा बिनत असद, वालिद हज़रत अली शेर खुदा, वालदा खातून जन्नत फातिमतुज़ ज़हरा और भाई सैयदा इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु, इससे बढ़कर क्या फजीलत हो सकती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से आप रज़ियल्लाहु अन्हु के फ़ज़ाइल के बारे में बहुत सी अहादीस वारिद हैं, जिसमें अक्सर ये फरमाया जाता है कि हज़रत हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि बीबी फातिमतुज़ ज़हरा जन्नत की औरतों की सरदार हैं और हसन हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी फरमाया है कि जो शख्स हसन और हुसैन से मोहब्बत करता है वो गोया मुझसे मोहब्बत करता है, और जो उनसे बुग्स रखता है यानी जेलसी रखता है या नफ़रत रखता है गोया वो मुझसे बुग्स रखता है। तो यानी कि नबी के नज़र में इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत थी, वो उनसे बहुत मोहब्बत करते थे, कि नबी ने फरमाया कि जो इनसे मोहब्बत करता है यानी कि हज़रत इमाम हुसैन और हसन से मोहब्बत करता है वो यानी कि नबी से मोहब्बत करता है, और जो इनसे नफ़रत करता है या बुक्स रखता है तो यानी कि वो नबी के साथ भी बुक्स रखता है। इसी तरीके से एक वाक़िया है कि एक दफ़ा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा अकराम के साथ किसी दावत पर जा रहे थे कि एक गली में हज़रत इमाम हुसैन को उन्होंने देखा। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बढ़कर उनको पकड़ने के लिए हाथ फैलाए, उस पर वो इधर उधर भागने लगे। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हंसाते हुए आखिर में पकड़ लिया और उनकी पेशानी चूमते हुए आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, जिसकी हुसैन से मोहब्बत होगी अल्लाह ताला उसको महबूब रखेगा, मेरे नवासों में से हुसैन एक नवासा है। इसी तरीके से एक और वाक़या है जिसमें यह है कि एक दफ़ा आप यानी कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु अपने भाई सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ मस्जिद में थे। आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि एक आदमी वज़ू कर रहा है लेकिन उसका वज़ू करने का तरीका दुरुस्त नहीं था, तो आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनसे फ़रमाया, ए चचा हम छोटे हैं वज़ू कर रहे हैं, देखना कोई वज़ू में गलती तो नहीं करते। जब आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने वज़ू किया तो वो आदमी देख के मुतनिबा हो गया कि ये दोनों तो वज़ू सही कर रहे हैं मगर मेरा वज़ू करने का तरीका दुरुस्त नहीं था। इस तरीके से उन्होंने समझाने की कोशिश की उस बंदे को, इसके बजाय कि उनको टोकें या उनको जो है डांटें, इमाम हसन और हुसैन ने दोनों ने क्या किया, उनको एक इनडायरेक्ट तरीके से उनको समझाया कि किस तरह से वज़ू किया जाता है। फिर इसके बाद आता है मैरिज एंड चिल्ड्रेन। अब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की चार शादियाँ हुई थी और उन चार शादियों में से उनको सात औलाद हुई। पहली बीवी उनकी थी बीबी लैला, उनसे उनको हज़रत अली अकबर जो उनके सबसे बड़े बेटे थे। सेकंड बीवी उनकी थी बीबी शहरबानो, उनसे उनको दो औलाद हुई, हज़रत अली जिनको हज़रत ज़ैनुल आबिदीन भी कहते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत इबादत की थी, और बीबी फातिमा। थर्ड बीवी से जो हैं वो हज़रत कुज़ैया हैं, उनसे उनको हज़रत जाफ़र हुआ। और जो चौथी बीवी हैं वो हज़रत रुबाब हैं, उनसे उनको तीन औलाद हुई, हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत अली असगर और बीवी सकीना। इन औलादों में से हज़रत अली अकबर ने करबला की जंग में शरीक हुए थे, हज़रत अली ज़ैनुल आबिदीन भी शरीक थे, और हज़रत अली असगर और बीवी सकीना ये लोग भी शरीक थे करबला की जंग में। अब ट्रेजेडी ऑफ करबला। यजीद की तख्त नशीनी के बाद मदीना मुरव्वरा के गवर्नर वलीद बिन उकबा ने यजीद की हुकुम से सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को यजीद की बैयत करने के लिए बुलाया, लेकिन आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने बैयत करने से इनकार किया और मक्का मुकरमा रवाना हो गए। इमाम रज़ियल्लाहु अन्हु ने मक्का मुकरमा में चार माह क़याम फरमाया। उस दौरान कूफा के लोगों ने आप रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ खतूत भेजे कि आप रज़ियल्लाहु अन्हु कूफा आ जाएँ ताकि आप रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ पर बैयत करें। आप रज़ियल्लाहु अन्हु के सिवा हमारा कोई पेशवा और इमाम नहीं, इसलिए यजीद हुकूमत इस्लामी इकदाद की पामाली हो रही है। इस्लामी अहकामात का तमस्खुर पुराया जा रहा है। इसके बाद आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना चचाजाद भाई यानी कज़न, चचाजाद भाई यानी कि जो चचा था उसका बेटा तो यानी उनका कज़न जो था, हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु को कूफा भेजा ताकि वो जाकर हालात का जायज़ा लें। उस दौरान यजीद को हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ियल्लाहु अन्हु के आने के बारे में इत्तला दी गई। यजीद ने कूफा के गवर्नर हज़रत नौमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु को माजूल करके उबैदुल्ला बिन ज़ियाद को गवर्नर मुकर्रर किया और हुक्म सादर
किया कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु के नुमाइंदे मुस्लिम बिन अकील को कैद या कत्ल किया जाए। इस दौरान मुस्लिम बिन अकील ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु को इतला दी कि आप रज़ियल्लाहु कूफा आ जाएं और कूफा के लोग मेरे हाथ पर आप रज़ियल्लाहु की बैयत कर चुके हैं। इधर इब्ने ज़ियाद ने मुस्लिम बिन अकील को शहीद करवाया। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अपने अहले अयाल यानी फैमिली के साथ 8 ज़िलहज 60 हिजरी को मक्का मुकरमा से कूफा के लिए रवाना हुए। 24 दिनों का नहायत तवील और कठिन सफ़र तय करके 2 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी को मकाम करबला पहुँचे। यजीदी लश्कर के कमांडर उमर बिन साद ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु को यजीद की बैयत पर इसरार किया और इस बातचीत का सिलसिला चलता रहा, मगर इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ने यजीद की बैयत और बातिल के सामने सर झुकाने से साफ इनकार कर दिया। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अपने अहलो अयाल और जान निसार के साथ भूख और प्यास की हालत में शहीद कर दिए गए। इस तरह हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ने दीन इस्लाम की सरबुलंदी और कलमा हक की बरतरी के लिए अजीम शान कुर्बानी देकर आलम इस्लाम में एक मिसाल कायम कर दी और इसी वजह से उनको सैयदुश्शोहदा यानी शहीदों का सरदार और शहीद करबला का लकब मिला था। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु का रोज़ा मुबारक इराक़ के शहर करबला में वाक़ है जो कि उनकी आखिरी आरामगाह है। अब आप लोगों के पास 4 होमवर्क हैं। द फर्स्ट क्वेश्चन यू हैव टू आंसर इज व्हाट डिड हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबाउट इमाम हुसैन, यानी आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 7 अहदीस लिखने हैं जो उन्होंने इमाम हुसैन के बारे में फरमाया है। सेकेंड इज़ राइट अ शॉर्ट नोट ऑन ट्रेजिडी ऑफ करबला। क्वेश्चन नंबर 3 शो द डिसेंट ऑफ इमाम हुसैन एंड क्वेश्चन नंबर 4 हाउ डिड इमाम हुसैन करेक्ट द मेंस एवोल्यूशन। अब इसमें से 2 सवाल जो हैं उनके आंसर्स इसी वीडियो में गिवन हैं। क्वेश्चन नंबर 2 राइट अ शॉर्ट नोट ऑन ट्रेजिडी ऑफ करबला, तो ये वाला आपका है बैटल ऑफ करबला। ये ट्रेजिडी, ये सवाल लिखने के बाद हेडिंग आप दे देंगे ट्रेजिडी ऑफ करबला एंड देन बैटल ऑफ करबला से लेकर दमश्कस तक आप ये लिखेंगे। एंड जो 4th क्वेश्चन है उसका भी आंसर हाउ डिड इमाम हुसैन करेक्ट द मैंस एवोल्यूशन। 1 डे यहाँ से स्टार्ट करेंगे आप लोग, 2nd स्लाइड ये रहा, 3rd स्लाइड ये रहा इस्लाम तक। ओके, सो यानी कि इन 4 में से क्वेश्चन नंबर 2 और 4 इज़ ऑलरेडी गिवन इन द वीडियो। बाकी क्वेश्चन नंबर 1 के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन के बारे में कौन से 7 अहदीस फरमाए हैं, यू जस्ट नीड टू गूगल दैम। एंड देन द 3rd इज़ कि उनका डिसेंट यानी कि उनकी नस्ल कहाँ से, लाइक बेसिकली आपने ये बताना होगा कि इमाम हुसैन जो हैं उनका पूरा नाम क्या है, उसके बाद ये बताना है कि उनके वालिद कौन है, उनकी वालदा कौन है, उनका नाना कौन है और उनके दादा कौन है, फिर इस टाइप की या आपके डिसेंट में आ जाएगा चीज़ें। होपफुली इट्स इजी फॉर यू। अल्लाह हाफिज़।